अनामियम के सभी दर्शकों को सादर प्रणाम। आज मैं आपको बताऊंगा वमन दोती या गजकरणी या कुंजल क्रिया किस तरह करनी चाहिए। इस संक्रमण काल में शोधन क्रियाएं बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गई हैं। अभी देखिए क्या हो रहा है, नाक में, गले में, शरीर में कफ की बड़ी दिक्कत आ रही है। तो कफ को साफ करने के लिए शोधन क्रियाएं बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं। महर्षि घिरण ने घिरण संहिता में कहा है, भोजनांते पिबे द्वारी चाखंडम पूरितम सुधी ऊर्ध्वा दृष्टिक्षणम कृत्वा तज्जलम वमयेत पुनः नित्यम अभ्यास योगेन कफ पित्तम निवारेत। यानी कि वमन दोती कुंजल क्रिया गजकरणी का अभ्यास यदि आप हर रोज करते हैं तो आपके शरीर से कफ पित्त आदि की समस्याएं हमेशा के लिए समाप्त हो जाती हैं। कुंजल क्रिया में हमें क्या करना होता है कि पानी पीकर, एक्सेस अमाउंट में पानी पीकर हमें यहाँ तक पानी को भरकर और फिर उल्टी करनी होती है, उसे वापस निकाल दिया जाता है, वमन किया जाता है। इसी को कुंजल क्रिया कहते हैं। इस क्रिया को खाली पेट करना चाहिए और पानी गुनगुना होना चाहिए जिसमें पर लीटर 1 चम्मच नमक मिला हुआ हो। हम जो खाना खाते हैं वो खाना अन्न नलिका में से होता हुआ और हमारे अमाशय तक जाता है। उसके बाद पूरे शरीर में उस शुगर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। लेकिन अमाशय तक पहुंचने से पहले काम करती है जठर। उसे चबाए हुए खाने की जिसकी लार से मिक्सिंग होके लुगदी बन गई है, उसको अच्छी तरह से कूट कर, उसको अच्छी तरह से ग्राइंड करके और फिर वो भेजता है हमारे अमाशय में। जठर यानी पक्वाशय में पाचन ग्रंथियां होती हैं जो लगभग 3.5 करोड़ होती हैं और उनमें से हमेशा कुछ ना कुछ अम्ल जो खाने को पचाने के लिए काम करता है वो निकलता ही रहता है। इसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। इसकी वजह से अति अम्लता यानी कि एसिडिटी बहुत ज़्यादा बनती है, वो इसी वजह से बनती है। और कुंजल क्रिया आप करेंगे तो आपकी वो एसिडिटी ख़त्म हो जाती है, यानी कि वो जितना का जितना अम्ल बना था वो बाहर आ जाता है। अब जब पकवास है उस खाने को अच्छी तरह से पीस देता है तो उसके बाद छोटी आंत में भेज दिया जाता है उस खाने को। छोटी आंत पचने लायक जो खाना होता है उसको पचा के उसकी शुगर को निकाल के बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट करती है और उसके बाद जो खाना बच जाता है या अपाच्य खाना होता है या फिर रफेज है उसको मल द्वार से बाहर निष्कासित कर दिया जाता है। लेकिन जो खाना अन्न नलिका के ऊपर मुंह से लेकर अमाशय के मुंह तक जो अन्न नलिका का पार्ट है उसको कैसे साफ किया जाए, इसके लिए ही ये कुंजल क्रिया या वमन दोती या गजकरण होती है। इतना ज़्यादा अम्ल यानी कि एसिड, पित्त और कफ आपकी बॉडी में है वो सारा का सारा इस तरह से वमन करके उल्टी करके निकाला जा सकता है। विशेषतया जब इस दौर में कफ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और कफ इस पार्ट में पूरा फंस जाता है, लोगों को सांस लेने में भी दिक्कत होनी शुरू हो जाती है, उसमें ये कुंजल क्रिया बहुत ही लाभदायक है। कुंजल क्रिया करने से पहले मैं आपको इसकी सावधानियों के बारे में बता देता हूँ कि सबसे पहले तो सुबह सुबह कुंजल क्रिया करनी चाहिए। हम खाली पेट हैं उसी समय कुंजल क्रिया करनी चाहिए। बाई चांस आपको शाम को करने की ज़रूरत पड़ जाती है तो खाना खाने से 4 घंटे बाद ही हमें कुंजल क्रिया करनी चाहिए। जो लोग बीपी, हार्ट, अल्सर इस तरह के पेशेंट्स हैं उनको कुंजल क्रिया नहीं करनी चाहिए। कुंजल क्रिया हमेशा ही एक योग्य प्रशिक्षक की देखरेख में करनी चाहिए। इस तरह से ये लगभग 8 गिलास पानी, 2 लीटर पानी हमने ले लिया है। ये पानी गुनगुना है और इसमें नमक मिला हुआ है। पर लीटर 1 चम्मच यानी कि 2 चम्मच नमक। अब इसे हमें जल्दी जल्दी पीना होगा। कोशिश करेंगे पानी खड़ा होकर या उकड़ू बैठकर पिएं। इस तरह ऐसा लगेगा कि पेट भर चुका है, लेकिन पानी हमें पेट भरने तक नहीं पीना, पानी पीना हमें कंठ भरने तक। औसतन 6 गिलास पानी में ये हिस्सा हमारा भर जाता है, लेकिन सबके शरीर की अलग अलग कैपेसिटी होती है।
एक समय पे ऐसा लगने लगेगा कि उल्टी हो ही जाएगी। अभी पानी पीने के 3 मिनट के अंदर अंदर हमें वमन करना होता है। शुरू में पानी तो अपने आप ही निकल सकता है। अब हमें पानी निकालने के लिए ये 2 उंगलियां, ध्यान रखना उंगलियां साफ हो, अच्छे से धुली हुई हो और नाखून कटे हुए हो, ये हमें अपने मुंह के अंदर डालनी है और तालू का जो ये हिस्सा होता है यहां पर दबाना है। मैंने 8 गिलास पानी पिया, सारा का सारा पिया हुआ पानी मैंने निकाल दिया। जो थोड़ा बहुत एक्सेस पानी बच जाता है शरीर में, वो मूत्र मार्ग से बाहर निकल जाता है। इस संक्रमण काल के दौरान वमन और जलनेति बड़े ही उत्तम शोधन क्रियाएं हैं। हमें इनका अभ्यास जरूर करना चाहिए, लेकिन अभ्यास करने का मतलब ये नहीं है कि आप हर रोज ही इसे करें। कुंजल को हफ्ते में 1 बार आप कर सकते हैं। यदि आप रोगी हैं तो हफ्ते में मैक्सिमम 2 बार आप कर सकते हैं, या फिर 2 या 3 दिन लगातार करके आप उसको छोड़ सकते हैं। यदि आप स्वस्थ हैं तो 15 दिन में आप इसको 1 बार कीजिए। और कुंजल क्रिया करने के बाद जलनेति का अभ्यास कोशिश कीजिए कि आप जरूर करें। बाकी सभी तरह की डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी हैं, आप डिस्क्रिप्शन जरूर पढ़िएगा। आने वाली वीडियोज़ में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए सादर प्रणाम। आरोग्यवान भवतु।